साथियों नमस्कार। आज हम जानते हैं कि जब भी हम अपने डॉग की वैक्सीनेशन करवाते हैं तो हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहली बात कि जब भी हम वैक्सीनेशन करवाते हैं तो हमारा डॉग एकदम फुली हेल्दी होना चाहिए, एक्टिव होना चाहिए, किसी भी प्रकार की कोई एबनॉर्मलिटी नहीं होनी चाहिए, लूज मोशन, कॉन्स्टिपेशन या स्किन से रिलेटेड इश्यू जैसे ईचिंग वगैरह की कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या रहता है कि जब भी वैक्सीनेशन करवाए, वैक्सीनेशन से करीब 1 सप्ताह पहले या 5 से 6 दिन पहले डॉग की सक्सेसफुल डीवर्मिंग हो जानी चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके डॉग की वैक्सीनेशन एकदम प्रॉपर तरीके से होगी। और पूरी वीडियो देखने के लिए आप हमारे YouTube चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जाकर वीडियो देख सकते हैं। तो थैंक यू सो मच।